आपका है चुनाव आप लोग लड़ रहे हों हम लोग मत्दान केंज पर चुनाव लड़ रहे हैं और इसी तरह से आप सब की जवाबदारी जिम्मेदारी उतनी है जितनी मेरी है मैं आपसे इतना ही निवेदन करता हूँ कि आज चार तारीक है पांच छे साथ इन चार दिनों में आपको मेहनट करके अपने मर्दान के इंदों पर आपको मेहनट करके वोट कॉंगरिस को दिलवाना है आप उसके लिए तयार हैं अगर आप तयार हैं तो चार दिन की मेहनट आपकी पांच साल मैं आपको इतना है और इस तरह से मैं आप सब से प्राद रुपा करता हूँ कि आप सब समर्थन करें और मैं आपका अबारी रहूँगा सब को राम राम मंच को भी राम राम जो रोडमल नागर जी है उनके हमारा से जादा था मोड़को माल भी तो समझ में आरी ना तो जो रोडमल नागर जी दस साल से या सांसद है जुकान वाले मूच वाले भी आपने सुझी ले ना दस साल में कित्ती बार तमारा गाउ में एक बार तो आया है उनका गाउनों तो आया है अचा दस साल में एक साल में दस करोड रुपे सांसर निदी मिलती है तुमा आपके अलग अलग गाउं में कुछ पांदस लाग रुपे तो लगाये होंगे नहीं लगाये अचा ये भी छोड़ने रोडमन नागर जी मोत मैयत में तो आया हूंगे कि नहीं अरे ब्याव शादी में तो सफेत कपड़े वाले बेटें इनके घर तो गए होंगे हैं इनके घर मिली गए हैं चलो सांसत का काम मोदी जी ने पर रखा है कि संसत जब तक नहीं हिल सकता दिल्ली में जब तक वो भाशन देता है अब तो निया कोई बात काम नी कराया कोई बात नी मोत मयत में कोई बात नी उनने सो दो सो एकड़ इना दस साल में जमीन तो नी ली नी अच्छा चलो लीली होगी यहां रुका भी छोड़ छोड़ी है मेरा हॉस तो तमारा बढ़े होगा उनका तो नहीं बढ़े है उनका बढ़े है आच्छा कोई बात नी चलो उनको घर देखी लियो पर दस साल में एक भी काम ऐसा जो राजगड संसदी छेत्र को सांसक के नाम स हुआ चाहे हुआ राजगड संसदी छेत्र में चाहे पचोरो चाहे घिल्ची पूरो चाहे नरसिंग पुरो जो भी पूरी संसदी छेत्र के एक परिवार को बीजे पी को कारी करता कोई राजा साप करें ना बंद्रा बीस तीस चारीस साल में गयो और वापस खाली आयो असो एक भी मिला है कांग्रेसी छोड़ दो आम आज भी छोड़ दो बीजेपी का लोगना कभी ना चारीस साल में सेवा करी कि नी करी तो धरक साप है यह चार साल है चार दन है और यह जोड़ जोड़ सो बोलनू अब बन और लोग ना करना जयी जयी समझानों चालू भ्याने कि नी है ने तो बाद में कोगा कि मोदी जी का भाशन फिर पांस साल सुनोगा जो केसी सी लोन कांग्रेस हाथ को पंजो रहून आप लोग जोषण पत्र मना वोगों से बाथ करकर के उनके दर्द को छुना बाद